وارتحلت الآخرة مقبلة ولكل واحد منهما بنون فكونوا من أبناء الآخرة ولا تكونوا من أبناء الدنيا فإن اليوم عمل ولا حساب والغد حساب ولا عمل أو كما قال صلى الله تعالى عليه وسلم معزز ومكرم علماء کرام ربیان اعظام دینی بھائیوں دوستو بزرگوں اللہ تبارک و تعالی قرآن کریم میں اعلان فرماتے ہیں کہ جو آدمی جو مانوش نیک عمل کرتا ہے چاہے وہ مرد ہو یا عورت ہو اللہ ان کے لیے وعدہ فرما رہے ہیں کہ فَلَنُحْيِيَنَّهُ حَيَاةً طَيِّبَةً کہ ان کے لیے ایک انعام تو یہ ہوگا کہ ہم ان کو حیات طیبہ دان کریں گے حیات طیبہ عطا کریں گے اور دوسرا وعدہ اللہ کا ہے وَلَنَجْزِيَنَّهُمْ أَجْرَهُمْ بِأَحْسَنِ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ کہ وہ لوگ دنیا میں جو عمل جس طرح عمل کیا اس عمل کا ثواب اس عمل کا اجر ہم بہت عمدہ طریقے پر بھالو طریقے پر بڑے انداز میں ان کو عطا فرمائیں گے اب ہم کو سمجھنا ہے کہ نیک عمل کس عمل کو کرتے ہیں دوسری بات حیات طیبہ کا کیا مطلب میرے بھائیوں دوستو بزرگوں نیک عمل ہر اس عمل کو کہتے ہیں جو عمل اللہ کی رضا اور خوشنودی کے لیے کیا ہے اللہ کو راضی کرنے کے لیے اللہ کو خوش کرنے کے لیے آدمی چاہے چھوٹا عمل کرے وہ نیک عمل اور آدمی بہت بڑا عمل کرے حج کرے عمرہ کرے لاکھوں کا صدقہ خیرات کرے لیکن ان کا مقصد اللہ کو راضی کرنا نہ ہو اللہ کو خوش کرنا نہ ہو دنیا کی نام شہرت عزت اپنا نام اونچا کرنا اپنی عزت اور سمان کرانا ہو تو وہ عمل ان کا نیک عمل نہیں ہے تو نیک عمل ہونے کے لیے ضروری ہے اللہ کے لیے اللہ کی رضا اور خوشنودی کے لیے آدمی کام کرے ایک آدمی بازار میں دکان کر رہا ہے لیکن ان کی نیت اچھی ہے اللہ کو راضی کرنے کے لیے سچائی کے ساتھ حلال طریقے پر حلال کاروبار کر رہا ہے تو ان کے لیے نیک عمل ہے ایک آدمی نماز پڑھ رہا ہے روزہ رکھ رہا ہے لیکن ان کی نیت اچھی نہیں ہے اللہ کو راضی کرنے کی نیت نہیں ہے تو وہ عمل نیک عمل نہیں ہے آپ جانتے ہیں ہمارے اقابر بزرگوں میں حضرت مولانا الیاس صاحب رحمت اللہ علیہ امیر تبلیغ جنہوں نے تبلیغی جماعت کا یہ سلسلہ قائم کیا جس کی انہوں نے بنیاد ڈالی اور ایک بستی گاؤں محلہ میں نظام الدین بستی میں انہوں نے ایسی بنیاد ڈالی کہ آج وہ حضرت نظام الدین جو اسٹیشن بن گیا مرکز نظام الدین بن گیا اور اس گاؤں اور بستی کا فیض اللہ نے دنیا کے کونے کونے میں پہنچا دیا سبحان حضرت مولانا الیاس صاحب رحمت اللہ علیہ ایک مرتبہ دلی میں پرانی دلی اسٹیشن کے قریب میں ایک بڑا مدرسہ ہے مدرسہ امینیہ آج بھی ہے الحمدللہ اس مدرسے میں ہندوستان کے مفتی اعظم رہتے تھے مفتی کے فیض اللہ صاحب چنانچہ حضرت مولانا الیاس صاحب مفتی کے فیض اللہ صاحب سے ہر معاملے میں معلوم کرتے مسئلہ پوچھتے
हजरत मुफ्ती के पास मुल्ला साहब जो मसला बयान करते हजरत मौलाना इलियास साहब रहमतुल्लाह अलैह उसी के मुताबिक अपना काम करते। तो मुफ्ती के पायतुल्ला साहब से मिलने के लिए निजामुद्दीन बस्ती से जो है दिल्ली आए, उस वक्त दोनों अलग अलग था, और दिल्ली में अमीनिया मदरसा में हजरत मुफ्ती के पायतुल्ला साहब की खिदमत में पहुंचे कुछ मसलों मसाइल मालूम करने के लिए। हजरत मुफ्ती के पायतुल्ला साहब ने फरमाया कि हजरत आप तशरीफ लाए हैं, यहाँ बहुत सारे हमारे यहाँ दुकानदार हैं, हमारे तलबा हैं, उलमा हैं, सबको हम मस्जिद में जमा करते हैं, आपको बयान करना। हजरत मौलाना इलियास साहब रहमतुल्लाह ने फरमाया कि भाई मैं बयान करने तो आया नहीं, मैं तो आपसे मुलाकात के लिए मसला पूछने आया हूँ। हजरत मुफ्ती के फायदुल्लाह साहब रहमतुल्लाह ने फरमाया कि ठीक है हजरत, आप मसला पूछने आए हैं, हम मसला भी बताएंगे, मुलाकात करने आए हैं, मुलाकात भी हो गई, साथ साथ आपका बयान भी हो जाए तो आपको क्या इश्काल है। चुनांचे हजरत मुफ्ती के फायदुल्लाह साहब ने फौरन ऐलान करवाया, सब लोग जमा हो गए, मदरसा के तलबा उलमा आस पास के जो दुकानदार सब जमा हो गए। हजरत मौलाना इलियास साहब रहमतुल्लाह अलैह का वहां बयान हुआ। हजरत ने बयान में एक सवाल क्वेश्चन किया कि भाई दुनिया में सबसे भालो और सबसे अच्छी जगह कौन सी, क्योंकि उलमा थे, झट से जवाब दे दिए कि हजरत मस्जिद, हदीस में है सबसे बेहतरीन जगह मस्जिद, जिस जगह को अल्लाह की इबादत के लिए खास कर लिया गया, जहां आदमी अपना माथा अल्लाह के सामने झुकाता है, ये बहुत पाकीज़ा बहुत अच्छी जगह है, ये जगह दूसरी जगहों पर फ़र्क़ करती कि अल्लाह ने मुझे अपनी इबादत के लिए खास कर दिया। हजरत ने फरमाया सबसे बाद और गंदी और बुरी जगह कौन सी, लोगों ने कहा कि हजरत बाजार। हदीस में है कि सबसे बदतरीन जगह बाजार है, कारोबार की जगह, दुकानदारी की जगह। उसके बाद हजरत ने फरमाया कि ये बताओ सबसे अफजल इबादत कौन सी है। आप लोग सब जानते हैं कि सबसे अफजल इबादत ईमान के बाद जिसको इबादत करते हैं वो नमाज है। नमाज दीन की बुनियादी चीज है, बुनियादी इबादत है। हदीस में है कि कयामत के दिन नमाज का हिसाब होगा, इसमें जो आदमी पास हो गया, कामयाब हो गया, वो सब में काम। तो नमाज सबसे अफजल इबादत। हजरत ने मालूम किया अच्छा बताओ इस नमाज में सबसे ज्यादा सवाब किनको मिल रहा। अभी जमात की नाम के साथ नमाज हुई तो सबसे ज्यादा अज्र और सवाब किसको मिला। वैसे तो अल्लाह जानता है अल्लाह किसकी इबादत को कबूल करते हैं किसकी नहीं, लेकिन उसूल और मसला के अतबार से सबसे ज्यादा सवाब इमाम साहब को मिला। इमामत की जगह जो आदमी खड़ा होता है उनको सबसे ज्यादा अज्र मिलता है, सबसे ज्यादा सवाब मिलता है, तमाम नमाजियों का उनको अज्र सवाब मिलता है, फिर पहली सफ वालों को, फिर दूसरी सफ वालों को, फिर इसी तरह की शर्त। हजरत ने फरमाया कि अच्छा बताओ कौन काम काज ऐसा है जो इंसान को अल्लाह से गाफिल कर देता है। उलमाए किराम थे, फौरन जवाब दे दिए कारोबार, खरीदना बेचना। कुरान में है रिजालुन ला तुल्हीहिम तिजारतुन वला बैउन अन ज़िक्रिल्लाह, कुछ लोग हैं जिनको अल्लाह के याद से कारोबार गाफिल नहीं करता, खरीदना बेचना गाफिल नहीं करता। मालूम हुआ कि कारोबार और खरीदना बेचना इंसान को अल्लाह के जिक्र से गाफिल कर देता है, मगर कुछ मानुष ऐसे हैं जिनको गाफिल नहीं करता। उसके बाद हजरत ने फरमाया बताओ एक आदमी बाजार में है, गंदी जगह में दुकानदारी कर रहा है, अल्लाह के जिक्र और याद से गाफिल करने वाला काम कर रहा है, लेकिन वहां वो शरीयत पर अमल करता है। एक कस्टमर आया, उसने सोचा कि मैं अगर इनको जो है धोखा दे दूं तो मेरा सामान बिक जाएगा, बस एक गुल्ला बोल दूं
कि तुमको तो मैं इतने में दे रहा हूँ, मुझे भी इतने में नहीं पड़ा है। तुम वो जो है झूठों का गुलाम है, वो जो है नबी के दुश्मनों का गुलाम। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है ने ये फरमाया, उनके दिल में ये बात आई कि सच्चाई पर कायम रहने से नजात मिलती है, हदीस में है। अल्लाह के नबी ने फरमाया कि सच्चा तिजारत करने वाला, अमानतदार तिजारत करने वाला नबियों के साथ होगा, वलियों के साथ होगा, जन्नत में जाएगा, और झूठा ताजिर ये जो है जहन्नम में जाएगा। इसलिए मुझे झूठ नहीं बोलना है, सच बोलना है। तो धोखा नहीं दिया, ये कस्टमर को नहीं कहा कि हमारे हमको इतने में भी नहीं पड़ा है, इससे कम दाम में तुमको कहीं नहीं मिल सकता है। साफ साफ सच्ची बात कहा कि भाई मेरे पास इसका इतना दाम है, आपको लेना है खुशी हो लीजिए, नहीं लेना है मत लीजिए। हमको कितने में पड़ा है उससे आपको क्या मतलब, बाजार में और इससे कम में मिलेगा या नहीं उसका मैं जिम्मेदार ठेकेदार नहीं। साफ साफ बोला। हजरत ने फरमाया कि यह आदमी गंदी जगह में कारोबार कर रहा है, अल्लाह से गाफिल करने वाला काज कर रहा है, मगर दुकान में बैठकर अल्लाह को याद कर रहा है। अल्लाह को याद करके उसने गुनाह को छोड़ा, झूठ बोलने को छोड़ा, जो है धोखा देने को छोड़ा। बताओ ये आदमी नेक अमल करने वाला है, इबादत गुजार है, या एक आदमी मस्जिद में है इबादत कर रहा है, नमाज पढ़ रहा है। हजरत ने जो फरमाया कि मसलन लोगों की इमारत कर रहा है, लेकिन वो नमाज में सोच रहा है कि कल कमेटी की मीटिंग है, कमेटी से कह दूंगा कि तनख्वाह बढ़ाना है बढ़ाओ, नहीं बढ़ाना है हम जो है मस्जिद छोड़ देंगे, वो नमाज में ये बात सोच रहा है। हजरत ने फरमाया कि कौन आदमी नेक अमल करने वाला है, कौन आदमी बाद और बुरा अमल करने वाला है। सब उलमा ने फरमाया नेक अमल करने वाला वो दुकानदार है, जो दुकान में बैठकर कारोबार करते हुए अल्लाह को याद कर रहा है। और एक आदमी बेहतरीन जगह में है, अफजल तरीन इबादत नमाज पढ़ रहा है, और नमाज में भी ऐसी जगह खड़ा है जहां पर सबसे ज्यादा अजर सवाब मिलता है, लेकिन उनकी नीयत वहां पर अल्लाह को राजी करने की नहीं है, तो वो नेक अमल करने वाला नहीं। इसलिए अल्लाह ने ऐलान किया मन अमीला सालिहन, जो मानुष भी नेक अमल करे, अल्लाह को राजी करने के लिए दुनिया में काम करे, चाहे वो नमाज पढ़े, रोजा रखे, हज करे, जो है जकात दे, दान खैरात करे, या अल्लाह के साथ बंदों के हक को भी अदा करे, वो सब नेक अमल है। चुनांचे हदीस में आता है, बुखारी शरीफ में किस्सा है कि एक मर्तबा तीन आदमी कहीं जा रहे थे, रास्ते में अचानक आंधी तूफान आ गया, तेज हवा चलने लगी, मेघ बारिश होने लगी, तो वो पहाड़ के अंदर एक सुराख और गार में वो तीनों जाके छुप गए ताकि मेघ बताश से हवा पानी से बच सके। उसके बाद आंधी चली, तेज हवा चली, पहाड़ के ऊपर का एक बड़ा चट्टान और बड़ा पत्थर उस गार के मुंह में आके गिर गया, और इतना बड़ा वो पत्थर था, ये तीनों मिलकर उस पत्थर को हिला नहीं पा रहे, और उस पत्थर के मुंह में आकर रुक जाने और ठहर जाने की वजह से अंदर की रोशनी आना बंद हो गया, धूप आना बंद हो गया, हवा आना बंद हो गया। अब इन तीनों ने कहा कि हम लोग ऐसी मुसीबत में फंसे हैं कि यही जगह हमारी कब्र बनेगी, यही हमको मरना होगा, कोई हमको बचाने वाला नहीं है, हम लोग आवाज करें, चीखें, चिल्लाएं तो बाहर कोई सुनने वाला नहीं है, हमारी आवाज भी बाहर नहीं जाएगी, बाहर जाएगी तो कोई बाहर का आदमी और मानुष है नहीं, गांव देहात तो नहीं है, कोई बाजार तो नहीं है, ये तो जंगल और मैदान बयाबान मरुभूमि है। चुनांचे उन तीनों ने आपस में कहा कि देखो यहाँ
हमको बचाने वाला अल्लाह की सेवा कोई नहीं। सुभानअल्लाह। इसीलिए अल्लाह से दुआ करो और तुम्हारी जिंदगी में जो सबसे भालो और नेक आमद तुमने किया है उसको वास्ता बनाकर तुम अल्लाह से दुआ करो। अल्लाह नेक आमद के वास्ता से दुआ कबूल करते तीन मानुष ने जिंदगी में गौर किया यहाँ अपनी जिंदगी में कौन काम सबसे भालो और नेक काज किए और तीनों ने एक एक नेक अमल का वास्ता लेकर अल्लाह से दुआ की। एक ने कहा कि अल्लाह आप जानते हैं कि मैं गरीब आदमी हूं, बकरियां मेरे पास है, छागल है, जंगल में बकरियों को चराकर शाम को घर लाता हूं और बकरियों का दूध निकाल के खुद भी पीता हूं, बच्चों को पिलाता हूं, माँ बाप को पिलाता हूं, यही हमारा रोजगार है, यही हमारा खाना और खुराक है, इसके अलावा कुछ नहीं। अल्लाह आपको मालूम है एक दिन मैं जंगल में बकरियां चराने गया था, रात में आने में देरी हो गई। जब मैं रात में घर पहुंचा तो मेरे माता पिता मेरे अप्पा अम्मा सो गए। मैं दूध निकाल के ले गया तो देखा अप्पा अम्मा दोनों सो गए और मेरे बच्चे मेरे इंतजार में दूध पीने के लिए जगे हुए थे। उसने दूध देखकर मुझसे मुतालबा किया अप्पा दूध पिलाइए। मैंने कहा नहीं, जब तक अपने माँ बाप को दूध नहीं पिलाऊंगा उस वक्त तक तुमको दूध नहीं पिलाऊंगा। रात भर मेरे बच्चे रोते रहे, बिलखते रहे, गिड़गिड़ाते रहे, लेकिन मैंने अपनी औलाद को दूध नहीं पिलाया और मेरे माँ बाप को नींद से घूम से जगाने को भी मैंने पसंद नहीं किया कि नींद से जगाने से उनको तकलीफ हो जाएगी। जब भोर में सुबह के टाइम में मेरे अप्पा अम्मा जगे तो मैं पहले अपने माँ बाप को दूध पिलाया, उसके बाद मैं अपनी औलाद को दूध पिलाया। ऐ अल्लाह तू जानता है वो रात मुझ पर किस तरह की गुजरी थी। मेरे छोटे छोटे बच्चे मेरे पांव के पास बिलख रहे थे, रो रहे थे, दूध मांग रहे थे, मगर मैंने तेरे हुक्म को पूरा करने के लिए माँ बाप को जब तक दूध नहीं पिलाया मैं अपने बच्चों को दूध नहीं पिलाया। ऐला ये काम अगर तुझको राजी करने के लिए मैं किया हूं तो इसकी बरकत से ये पत्थर हटा दे। चुनांचे फौरन वो चट्टान और पत्थर थोड़ा सरक के हट गया और थोड़ी सी रोशनी के लिए सुराख हो गई। अब बाहर की रोशनी आने लगी, इनकी सांस और हवा बाहर निकलने लगी, वो इत्मीनान और सुकून के सांस ली। अब यहां रुचा ये समझ लीजिए कि उन लोगों की शरीयत में मसला यही था कि माँ बाप को जब तक जो है दूध न पिलाए, खाना न खिलाए, उस वक्त तक औलाद को खाना खिलाना जायज नहीं। हमारी शरीयत में यह मसला नहीं। हमारी शरीयत में अगर ऐसा मौका आ जाए तो अपनी औलाद मुकद्दम है माँ बाप से। इस शरीयत में औलाद का हक ज्यादा है माँ बाप के हक से। मसलन एक रोटी है, एक मुट्ठी भात है, एक तरफ बाप भी तिलक रहा है भूख से, एक तरफ हमारा बच्चा भी तिलक रहा है। इतना खाना नहीं है कि दोनों को खिला के जान बचा सके। अब दोनों में से किसी एक की जान बचेगी इस खाने से, क्या करना है? हमारी शरीयत में यह हुक्म है कि बच्चे की जान बचा। इसलिए उस शरीयत का मसला था, उनके मिला में उनकी शरीयत में माँ बाप को दूध पिलाने से पहले औलाद को दूध पिलाने की इजाजत नहीं थी। अल्लाह ने उनकी दुआ कबूल फरमा ली। देखिए ये बहुत बड़ा अमल नहीं है कि उन्होंने दस हज किया, लाख रुपए सदका किया, कोई मदरसा बना दिया, कोई मस्जिद बना दिया, कोई बिल्डिंग बना दिया, इतना कोई बड़ा अमल नहीं। लेकिन ये जज्बा की उन्होंने कुर्बानी की, अल्लाह को ये अमल चूंकि अल्लाह को राजी करने के लिए उन्होंने किया था, इतना पसंद आया कि उनकी मुसीबत जो है दूर हो गई और बाहर की रोशनी आने लगी। पर इतना सुलाह नहीं हुआ कि वो लोग बाहर निकल सके। फिर दूसरे ने दुआ की,
जेल आप जानते हैं कि मेरी एक चचाजात बहन थी, वो बहुत खूबसूरत थी, बहुत सुंदर थी और उनसे मुझे बहुत प्यार हो गया था, मोहब्बत हो गई। मैं उनको पटा रहा था, अपनी तरफ मायल कर रहा था, तो उससे एक दिन बोली कि 120 दीनार अगर तुम मुझे दे दो तो तुम जो चाहो वो कर ले। मैं बहुत कष्ट करके, मजदूरी करके 120 दीनार जमा किया और जमा करके मेरी चचाजात बहन को तन्हाई में बुलाया और कहा लो 120 दीनार, तुम्हारा वादा है कि आप मेरी ख्वाहिश को पूरी करने के लिए दोगी। तो कही ठीक है, 120 दीनार वो ले ली। अब गुनाह के लिए दोनों तैयार। ये हदीस में है कि ये कहा कि अल्लाह मैं उनके पांव पर बैठ गया, उस वक्त मेरी बहन कही कि अल्लाह के बंदे अल्लाह से डरो, या अब्दुल्लाह इत्तकिल्लाह, अल्लाह से डरो और मोहर को मत तोड़ो। यानी मुझको जो है, मैं बाकिरा हूं, कुआरी हूं, जो है शादी के बगैर मेरे साथ तुम्हारा ये जिना करना हलाल नहीं है, इसलिए तुम ये काम मत करो, अल्लाह से डरो। अल्लाह तू जानता है कि सिर्फ उनके ये कहने की वजह से कि अल्लाह से डरो तेरा नाम बीच में आ गया, तो फौरन मैं जो है वहां से उड़ गया और वहां से आ गया, 120 दीनार भी उनके पास छोड़ दिया और कभी उनकी तरफ निगाह उठाकर नहीं देखा। अल्लाह का ये काम मैं तेरी रजा और खुशनुदी के लिए किया हूं, तो इस मुसीबत को दूर कर। चुनाव फौरन को पत्थर और कर दिया। अब उन लोगों का कोई इत्मीनान हुआ कि जान बची, लेकिन इतना सुराग नहीं हुआ कि आसानी से लोग निकल सके। फिर तीसरे आदमी ने दुआ की कि अल्लाह आप जानते हैं कि मैं एक मरतबा एक आदमी को, मजदूर को मजदूरी पर रखा और उनसे वादा किया दिन भर काम करो, शाम को एक सेर चावल देंगे। पहले जमाने में मजदूरों को, नौकर को आदमी रुपया पैसा नहीं देता, चावल देता, धान देता, तो हम उनको मजदूरी तय करके काम में लगा दिए और दिन भर काम किया। शाम को जब मजदूरी देने लगा तो उसने कहा कि ना ये तो बहुत कम है, मैंने बहुत भालो काज किया है, सवा सेर चावल से काम नहीं चलेगा, मुझको 1.5 किलो चावल दो, 2 सेर चावल दो। ये उन्होंने मुझसे कहा, तो मैंने कहा ना ना, जो वादा है सवा सेर चावल का उतना ही दूंगा, तो गुस्सा होकर चला गया। अब मैं उनको पहचानता नहीं था, कहां का मनुष्य था मालूम नहीं, वो चला गया, तो उनका चावल बेचकर मैं मसलन मुर्गी खरीद लिया, उस मुर्गी से बच्चा पैदा हुआ, उन मुर्गियों को बेचकर बकरी खरीदा, बकरी बेचकर गाय गोरु खरीद लिया, और अल्लाह ने इतनी बरकत दी कि वो बकरी गाय गोरु बेचकर जो जमीन खरीद लिया, और फिर जो जमीन में मैं उसी पैसे से अनाज बो दिया, उसमें धान चावल गेहूं और कुछ हुआ। कई साल के बाद वो मजदूर, वो गरीब आदमी मेरे पास आया और कहा, भाई आपको याद होगा 8 साल पहले मैं आपके घर में मजदूरी किया था और मेरी मजदूरी बाकी है, 1.25 सेर चावल तुम्हारे पास मैं पाता हूं दे दो। तो मैंने कहा बिल्कुल मुझे याद है, और ये जो बकरियां देख रहे हो, गाय गोरु देख रहे हो, और ये जो अनाज गल्ला देख रहे हो, चावल धान देख रहे हो, ये सब तुम्हारा, और ये लेके जाओ। उन्होंने कहा कि मुझसे हंसी मत कीजिए, मेरा मजाक मत उड़ाइए, मैं तो 1.25 सेर चावल मांग रहा हूं, जो मेरी मजदूरी थी, मैं गुस्सा करके चला गया था, आज मुझे जरूरत है मुझे दे दो। मैंने कहा नहीं, मैं मजाक नहीं कर रहा हूं, सच्ची बात कह रहा हूं, ये सब तुम्हारा। उसी 1.25 सेर चावल से मैंने जो है उसको बढ़ाया, कारोबार किया और जो है मुर्गी पाला, बकरी पाला, गाय गोरु पाला, माटी खरीदा, अनाज और खेती किया, ये सब जो है उसी 1.25 सेर चावल की बरकत। चुनांचे वो सब लेके चला गया। अल्लाह ये कार्य में अगर आपको राजी करने के लिए किया था तो अल्लाह ये मुसीबत मेरी दूर कर।
फौरन वो पत्थर और चट्टान हट गया और रास्ता बन गया, तीनों सही सारी वहां से निकल गए, मौत के कुएं से वो लोग बच के निकल गए। देखिए तीनों नेक अमल का वास्ता देकर अल्लाह से दुआ किए। इन तीनों का नेक अमल आप अगर देखेंगे तो बहुत बड़ा नेक अमल नहीं है, जिस पर आज हम लोग बहुत बड़ा नेक अमल करते हैं, जो है तीनों का छोटा छोटा जाहिरी अमल है। मगर ये अमल अल्लाह को राजी करने के लिए किया गया था। माँ बाप का हक उन्होंने समझा, माँ बाप की खिदमत को जो है के लिए उन्होंने अपने बच्चों के रोने और विलखने को रात भर बर्दाश्त किया। अल्लाह ने उसकी बरकत से उस अमल के वसीले से मौत के कुएं से उनको निकाल दिया। दूसरे आदमी ने गुनाह को छोड़ दिया अल्लाह के डर से, अल्लाह ने इस गुनाह को छोड़ने की वजह से अल्लाह ने उनके इस अमल को इतना कबूल किया, बहुत कोई अमल नहीं किया। गुनाह को छोड़ना यह भी नेक अमल, गुनाह का मौका है फिर भी आदमी गुनाह नहीं कर रहा है। किसी सुंदर बेटी को देखा जाते हुए कोई नहीं है, गलत निगाह उठा के उनको देख सकता है मगर सोच रहा है कि कोई मानुष नहीं देख रहा है मगर अल्लाह को देख रहा है, इसलिए निगाह तीखी कर लिया, अपनी आंख को बंद कर लिया। गुनाह का मौका है लेकिन गुनाह नहीं कर रहा है तो ये भी नेकी और बड़ नेकी है, बहुत अल्लाह के यहाँ निगाह के यहाँ मकबूल नेकी। इसी तरह किसी इंसान के साथ खैरखाई करना, उस मजदूर की मजदूरी को वो जमा नहीं रख सकता था लेकिन उसके साथ खैरखाई का मामला किया, उनके सवा से चावल को उसने मुर्गी से बदला, बकरी से बदला, उस पर मेहनत किया, ये मानुष के साथ खैरखाई और हमदर्दी करना ये अल्लाह को कितना मकबूल है, अल्लाह की निगाह में कितना पसंदीदा है। वो मजदूर इनका कोई रिश्तेदार नहीं था, वो मजदूर इनके बराबरी का आदमी नहीं था, ये मालिक था और नौकर था, लेकिन एक नौकर के साथ अच्छा सलूक करने, हमदर्दी करने का अल्लाह के निगाह में इतना पसंदीदा अमल है कि मौत के कुआं से अल्लाह ने उनको निकाल दिया। आज हमारा हाल ये है कि कुरान और हदीस में जगह जगह रिश्तेदारों के हक को अदा करने का हुक्म है, सिला रखनी, रिश्ता नाता का ख्याल करना, रिश्तेदारों का हक अदा करना, ये हदीस में साफ है। सिल मन फताहा, जो तुमसे रिश्ता तोड़े उनसे तुम रिश्ता जोड़ो। आज हमारे रिश्तेदारों के साथ अच्छा सुनो कैसा है वो बदला का है कि हमारी शादी में वो आया था तो हम भी उनकी शादी में जाएंगे, हमारे बारी में मौत मुसीबत आ गई वो खबर खैरियत पूछा तसल्ली दिया तो हम भी उनकी मुसीबत में तसल्ली देंगे, और वो अगर हमारे ऑपरेशन के मौके में, बीमारी के मौके में, मुसीबत के मौके में हमसे कोई खबर खैरियत नहीं लिया तो वो भी मर गया तो हम खबर खैरियत नहीं लेंगे। आज हमारा मामला ऐसा है, ये रिश्तेदारी का हक अदा करना नहीं है, ये तो बड़ा बदला लेना है कि उन्होंने हमसे जो किया वो हम भी उनसे कर रहे। एक काफिर भी एहसान करे तो उनसे भी बदला लेना चाहिए। आज तो हाल ये है कि अगर कोई बहन किसी भाई से विरासत मांग ले तो भाई कह देता आज से तुम्हारा हमारा रिश्ता खत्म। पहले जो बहन की खातिर कर रहे थे, बहन कभी आ जाए तो उनको साड़ी खरीद के दे रहे हैं, कभी बहन के घर में मीठा भेज दिए, वो सब इसलिए कि वो निराश न माने, उनका जो हक है वो हम खाते रहे, साल में दो दो चॉकलेट उनको पकाते रहे, एक मतलब मीठा बेचते रहे। अगर वो अपना हक निकाल ले तो आज से तुम्हारा हमारा कोई रिश्ता नहीं। कैसे रिश्ता नहीं, भाई को तो अल्लाह ने डबल हिस्सा इसलिए दिया है कि जिंदगी भर वो बहन का ख्याल रखे। एक ही माँ बाप की औलाद बेटा भी है बेटी भी है, लेकिन बेटा का हिस्सा डबल है, बेटी का हिस्सा आधा है। अगर 3 लाख रुपया छोड़ के मरा एक भाई एक बहन है तो भाई को 2 लाख मिले, बहन को 1 लाख मिले। क्यों? इसलिए
के भाई की एक जिम्मेदारी है कि जिंदगी भर बहन की खबरगिरी करे, इसलिए इनको 1 लाख ज्यादा दिया गया ताकि वो जिंदगी भर बहन का ख्याल रखे। लेकिन आज हम बहन को विरासत देने के लिए तैयार नहीं, ये हराम खोरी है। जिस तरह कुत्ता सूअर खाना हराम, इसी तरह बहन फूफी का हक दबा कर रखना, उनको हक निकाल के न देना, उन पर जुल्म करना और ये कहना कि अगर विरासत निकालने के लिए आएगी तो तुम्हारा हमारा रिश्ता खत्म, ये इसी तरह हराम। इसीलिए मेरे भाई और दोस्तों बुजुर्गो, नेक अमल सिर्फ नमाज रोजा ही नहीं है, नमाज रोजा भी नेक अमल है, लेकिन हदीस में आता है कि एक आदमी कयामत के दिन नेकियों का अंबार पहाड़ लेकर आएगा, लाखों लाख नमाजें हैं, रोजे हैं, दान खैरात है, हज है, उमरा है, बहुत नेक अमल लेकर आएगा। एक आदमी आकर कहेगा कि अल्लाह इसने मेरी माँ की दबा के रख दी, अल्लाह तबारक व तआला फरमाएंगे कि इनकी नेकी में से तुम अपने माटी के एवज में ले, वहां रुपया पैसा नहीं चलेगा। कयामत के दिन आखिरत का जो है सिक्के राइजुल वक्त क्या होगा, नेकी सवाब। देखिए हर मुल्क का नोट अलग अलग होता है, हिंदुस्तान का नोट बांग्लादेश में नहीं चलता है, बांग्लादेश का नोट जो है सऊदी अरब में नहीं चलेगा। हर जगह अलग अलग नाम है, रियाल, डॉलर, टाका, रुपया, करेंसी जो है यूरो, पाउंड, ये अलग अलग नाम है, अलग अलग जो है हर एक जगह का नोट है, तो भला दुनिया का नोट आखिरत में कैसे चलेगा, वो तो बिल्कुल अलग दुनिया है। वहां का नोट होगा नेकी और अज्र और सवाब। कोई हक वाला आएगा तो उनके हक के बदले में नेकी दी जाएगी, नमाजों का ढेर लेकर आया, बहन खड़ी हो जाएगी, फूफी खड़ी हो जाएगी, केला मेरा विरासत मेरा, जो तेरे यहां से मुझे हक मिला था ये उन्होंने दिया था, उनके जो है हक के बदले में उनकी नेकियां दी जाएगी, नेकी खत्म हो जाएगी। हदीस में आता है कुछ हक वाले अभी रह जाएंगे, वो कहेंगे अल्लाह मेरा भी हक इन्होंने अदा नहीं किया, मुझसे कर्ज लिया था, मुझसे दैन लिया था, या बहन कहेगी कि मेरे बाप का मीरास और तरका में से मेरा हक नहीं दिया, अल्लाह कहेंगे इस बंदे पर के पास तो अब नेकी है नहीं, अच्छा एक काम करो तुम लोगों का गुनाह इन पर डालो, चुनाचे लोग अपना अपना गुनाह उन पर डाल दे। उन नेकियों का ढेर लेकर आया था, अब गुनाहों का पहाड़ के साथ उनको जहन्नम में डाल दे। इसलिए